राम भाई, राम भाई, सारे भाई। तो आज हम खोल रहे हैं ट्रैक्टर के टायर वापिस। हमने पहले भी खोले थे, खोल गयो तो आज फिर खोल रहे हैं। इस साइड गेट के, इस साइड गेट रहते पहले अपन ने क्या था इसमें, जो ये रिंग थी वो इस तरफ थी और ये अंदर थे, तो इसको वापस अंदर करके टायरों को सकड़ाएंगे। क्या हुआ, पहले टायर यहाँ तक, यहाँ पर निकल रहे थे बाहर, अब इस तरफ निकल गए इतने। इसकी वीडियो अपन ने पहले यूट्यूब पर डाल रखी है, तो अभी तक आपने भी नहीं देखी तो उसको देख सकते हो आप। ये अपना महिंद्रा 595 DI ट्रैक्टर है, तो इस पर है बहुत ही लुकिंगदार शानदार ट्रैक्टर, महिंद्रा का ब्रांड क्वालिटी का। काय पाजा मी काय मिस्टेक कर बोला गोर जाओ सगड़ा उन आगे बोलो करता को राता जाग जाग के मेहनत सी करा जेक लगाओ भाई, जेक उठाओ, जेक उठाओ। राता जाग जाग के ये अपना लोडर मैंने खींची ना बोल तो ज़्यादा भाई, कन्ना बोलूँ फिर। 100 मिनट जोड़ रहे थे एक दिन का। तो ये है पानी भरे हुए टायर, इसमें भरा है पानी, और अपन ने कल ही उसी टाइप की कराई थी सर्विस इसकी। 1.5 घंटे इनके हिसाब में दिक्कत आ रही गाइस। 1 करोड़ का नुकसान हो गया इनके। 36 लाख का इन्वेस्टमेंट था, 35 लाख का घाटा हो चुका है। नहीं 35 का इन्वेस्टमेंट, 36 लाख का घाटा। आज तभी 1.25 घंटे दो, आज 1.25 घंटे हो ना भाई, 1 घंटा 15 मिनट तो वो 15 मिनट बाद में डालिए। ये 33 मिनट दो का खाएगा।